ब्याज से आपका फ़ोन आया है। कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। आपके चाहने वाले आपको याद कर रहे हैं। नब्बे से आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं। किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो नब्बे से प्लीज़ पिक अप द कॉल।